नमस्कार फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो मैंने बनाया है वो फ़ोन में जो है माइक और स्पीकर की समस्या को लेकर बनाया गया है कि जैसे कि हम किसी से बात करते हैं तो हमारी यदि फ़ोन की आवाज़ कम जाती है उस तक, या हम किसी की से बात करते हैं उसकी हमारे फ़ोन में आवाज़ कम आती है, तो हम कैसे चेक करेंगे कि हमारे फ़ोन का माइक या हमारे फ़ोन का स्पीकर ख़राब है या सही है। तो आप पहले घर पे ही चेक कर लें कि आपका फ़ोन का माइक ख़राब है या सही है, उसके बाद ही जो है आप मैकेनिक के पास लेके जाएं। अगर आप बिना चेक करे ही मैकेनिक के पास ले जाएंगे और वो उसमें कुछ नहीं डालेगा, आपसे कह देगा कि आप थोड़ी देर बाद आइए और वो थोड़ी सी सफाई करके आपको दे देगा। तो आप अपने फ़ोन में ही अपने माइक और स्पीकर को कैसे चेक करेंगे, तो इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें तो आप जान पाएंगे कि बड़ी ही आसानी से आप अपने फ़ोन के माइक या स्पीकर को चेक कर सकते हैं कि वो ख़राब है या सही है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू। हेलो दोस्तों, तो सबसे पहले आप जो है आप किसी भी फ़ोन में माइक या स्पीकर टेस्ट करने के लिए उसकी सेटिंग खोलने के लिए कुछ कोड होते हैं, तो मैं आपको कोड बता दे रहा हूँ, आप उन्हें नोट कर लीजिए। अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन है और उसमें माइक या स्पीकर आपको टेस्ट करना है तो उसके सेटिंग को खोलने का कोड होता है *#0*#। क्या है? *#0*#, या *#7353#, या *#7353#। ये सैमसंग के फ़ोन को माइक या स्पीकर टेस्ट करने का कोड है। और मैं आपको जो है फ़ोन में जो है चेक करके ही बताऊंगा, प्रोसेस करके भी दिखाऊंगा कि किस तरह से आप माइक या स्पीकर को टेस्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं पहले आपको कोड लिखा दे रहा हूं। और अगर आपके पास MI या रेडमी का फ़ोन है तो उसकी सेटिंग को खोलने का क्या कोड है? *#64663 ###। फिर से सुन लीजिए, *#64663 आप इस कोड को लगाकर आप माइक और स्पीकर का मेनू टेस्ट करने का ऑप्शन खुल जाता है रेडमी या MI के फ़ोन में। अगर आपके पास ओप्पो या रियलमी का सेट है, ओप्पो या रियलमी का मोबाइल है, तो उसकी सेटिंग खोलने का कोड है *#899#. और अगर आपके पास वन प्लस का फ़ोन है तो उसकी सेटिंग का कोड है *808*#. *808*#. आप इस कोड की सहायता से वन प्लस के सेटिंग को खोल सकते हैं और अपना माइक और स्पीकर चेक कर सकते हैं। देखिए किस तरह से चेक करेंगे अपने फ़ोन के माइक या स्पीकर को। तो इसके लिए मेरे पास जो है MI का फ़ोन है, रियलमी का। अब हम इसमें सबसे पहले क्या करेंगे, कोड डालेंगे *#64663###। जब आप ये कोड डालेंगे तो इस तरह से आपके फ़ोन में मेनू खुल जाएगा। अब हम जो है क्या चेक करना है हमें, अगर हमें अपना रिसीवर चेक करना है तो हम रिसीवर पर टच कर देंगे। जब रिसीवर पर टच करेंगे तो आप देखेंगे एक आवाज़ आ रही है। मैं आपको अपना माइक लेके जा रहा हूँ यहाँ पर, तो देखिए आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी। तो आपको ये पहचानना है ये मेल की वॉइस है या फीमेल की। अगर आप ये पहचान जाते हैं जो मेल की आवाज़ है फीमेल की, आप उस पर टच कर दीजिए। ये अब नीचे क्या लिख के आ गया? टेस्ट पास। इसका मतलब आपका जो है रिसीवर सही है। अब इसी तरह से अगर आपको चेक करना है कि फ़ोन का स्पीकर ख़राब है या सही है, तो आप स्पीकर पे लाइए और स्पीकर पे टच कर दीजिए। अब देखिए आवाज़ आ रही है। ये जो आवाज़ आ रही है आपको ये पहचानना है मेल की है फीमेल की है। अब ये मेल की आवाज़ है, मैं समझ गया, तो आप मेल पे टच कर देंगे। तो क्या लिख के आ गया? टेस्ट पास। टेस्ट पास, इसका मतलब आपके फ़ोन का स्पीकर भी सही है। तो इस तरह से बहुत ही आसान है अपने फ़ोन के माइक या स्पीकर को पहचानना कि वो ख़राब है या सही है। और अगर आपकी आवाज़ें कम आए, आप पहचान ना पाएँ, तो आप समझ जाइए कि आपका फ़ोन का स्पीकर या माइक ख़राब है, तो आप मैकेनिक के पास ले जाइए। लेकिन अगर आपका जो है फ़ोन में आवाज़ आप पहचान जा रहे हैं, टेस्ट पास कर ले रहे हैं इसमें, तो आप समझ जाइए आपके फ़ोन या स्पीकर सही है। तो किसी और कारण से, नेटवर्क की प्रॉब्लम से या किसी और कारण से आपके फ़ोन में आवाज़ कम आ रही है।
ठीक है। तो इस तरह से आप जान सकते हैं कि आपके फ़ोन का स्पीकर या माइक ख़राब है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए, अच्छा लगे, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसी तरह से बढ़िया बढ़िया वीडियो डालता रहूँगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।